ठाणे के मुमरा स्टेशन पर चलती ट्रेन में मोबाइल झपटमारी करना एक चोर को भारी पड़ गया। स्टेशन पर लगे सीसीटीवी में साफ दिखा कि एक मोबाइल चोर चलती ट्रेन में मोबाइल छीन कर नीचे कूदा, दौड़ने लगा, जबकि उसके पीछे वो लड़का भी ट्रेन से कूदकर दौड़ने लगा जिसका मोबाइल चोर ने चुराया था। इस दौरान दोनों अपनी जान की परवाह किए बिना ट्रेन से नीचे उतरते हैं, दौड़ने लगते हैं। चोर ने स्टेशन पर ही लंबी दौड़ लगा दी, लेकिन लड़का भी हार नहीं माना और चोर के पीछे दौड़ता रहा। वहीं लड़के की आवाज सुनकर स्टेशन पर मौजूद एक पुलिस वाला भी दोनों के पीछे दौड़ने लगा और करीब 1 मिनट बाद पुलिस वाला और लड़का उस चोर को पकड़कर वापस लौटते हुए नजर आए।